अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है, खैरियत से हैं। आज मैं आया हूँ जी इलियास दुम्बा कराई गुलशन रावी में इनकी ब्रांच है। ये वही है, ओरिजिनल है जो ट्रक अड्डे पे इनकी है। तो गुलशन रावी में इनकी ब्रांच है, यहाँ पे आए हैं। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ। बकरा ईद है, अपनी कुर्बानी भी की है हमने, बकरे वगैरह घर पे गोश्त करा भी है। तो फिर यहाँ पे खाने क्यों आ गया हूँ? तो ये हम अपना गोश्त बकरे का लेकर आए हैं घर से। तो ये घर से बकरे का जो गोश्त है वो लेकर आए हैं, ये बनाकर अपने तरीके से आपको देंगे। तो कैसे देंगे, क्या तरीका है, कितने पैसे लेते हैं पर केजी के हिसाब से, ये आपको चल के दिखाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
ये है जी हमारी सुलेमानी कढ़ाई तैयार हो गई है। टेस्ट तो माशाल्लाह अच्छा है। ये सुलेमानी कढ़ाई है, बिल्कुल खुश्क होती है, इसमें ग्रेवी या मसाला वगैरह नहीं होता। ये काली मिर्च से बस तैयार होता है, काली मिर्च और ये अंदर सब्ज़ मिर्च बस डली हुई है इसके अंदर। पैकेज हमारा तैयार हो गया। 2 डब्बे हैं, एक सुलेमानी है और शुमारी कढ़ाई है। तो सुलेमानी तो टेस्ट की थी, माशाल्लाह बहुत मज़ा किया है, मज़ा आया। खुश्क थी लेकिन नमकीन था, आँखों पे बहुत पा रहा है धुआं।